नमस्कार दोस्तों, देखिए मैंने कुछ रेयर वैरायटी के पौधे मंगाए, प्रीमियम क्वालिटी के हैं ये बिल्कुल। और ये विदेशी पौधे हैं, ना तो इंडिया का है, ना ही थाईलैंड का है, ना ही श्रीलंका का है, और ना ही बांग्लादेश का, और ना ही मिस्र का है। इसके अलावा कंट्री के हैं ये, बिल्कुल एक्जोटिव है, और 2 कंट्रियों के हैं, इसमें एक कंट्री के पौधे नहीं हैं। तो मैं इसके अनबॉक्सिंग का वीडियो आने ही वाला है, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें जिससे आप इसके बारे में डिटेल जान पाएँ। नमस्कार।